नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल ए टू जेड मेडिसिन गाइड में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी बेहतर दवा जो है लेके आया हूँ, जिससे कि आपके भी घर में अगर 5 साल से छोटे बच्चे हैं जिनको कि सर्दी जुकाम बुखार खांसी बना रहता है और आप दवा पिला रहे हैं उससे फ़ायदा नहीं मिल रहा है, तो आप इस दवा को अगर जो है पिलाएंगे तो आपको बच्चे को जो है काफ़ी बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। सो गाइस, वीडियो आगे की मैं शुरू करता हूँ और इस जो है मेडिसिन की जानकारी मैं आप तक पहुँचाता हूँ। अगर गाइस, अगर आपके भी घर में 5 साल से छोटे बच्चे हैं जिनको कि जैसे कि 3 साल 4 साल या 2 साल 1 साल के बच्चे हैं जिनको कि सर्दी जुकाम बुखार खांसी है और उनका सर्दी जुकाम बुखार खांसी नहीं ठीक हो रहा है, उस कंडीशन में आप इस दवा का इस्तेमाल करके मात्र 3 से 4 खुराक में ही बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो गाइस, आइए मैं इस दवा की जानकारी देता हूँ और इसको कैसे यूज़ करना है इसका तरीका आपको बताता हूँ। तो फर्स्ट हम सिरप की बात करें तो सेंसिक्लेव बीडी है जो कि मैक्लोड्स फार्मास्यूटिकल इसको बनाती है, और हम इसकी एमआरपी की बात करें तो 56 रुपये इसकी एमआरपी है। अब इसकी साइड की बात करें तो इसमें एमोक्सिसिलिन 200 mg मिक्स है, क्लोविनेट इसमें 28.5 mg है, और यह हम एक एंटीबायोटिक के रूप में इसको यूज़ में लेते हैं। एंटीबायोटिक के रूप में इसको, जैसे कि हाँ, अगर बच्चे को निमोनिया है तो उसमें जो है निमोनिया में पाए जाने वाले बैक्टीरिया को यह किल करता है। बच्चे को सीने में जकड़न है या बच्चे को पाजर मार रहा है, उन सभी समस्याओं में यह जो है बेहतर जो है रिजल्ट इसका देखा गया है। और अब हम दूसरे सिरप की बात करें तो डोलो कोल्ड टीएस है, जिसको कि माइक्रो लेबोरेटरीज इसको बनाती है, और इसकी हम एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी 66.95 रुपये इसकी एमआरपी है। और इसकी हम जो है साइड की बात करें तो इसमें जो है पैरासीटामोल 250 mg मिक्स है, और क्लोरोफेरामाइन इसमें जो है 2 mg मिक्स है, फेनिलमाइन इसमें 5 mg मिक्स है, और इन सभी साइड से मिलकर यह बना हुआ है, जो कि सर्दी जुकाम बुखार के लिए काफ़ी जो है लाभदायक यह सिरप है। बहुत ही बढ़िया रिजल्ट इसका देखने को मिला है। और अब हम जो है तीसरे सिरप की बात करें तो ग्रिलिंटस वीएम है, जो कि खांसी के लिए यूज़ में लाई जाती है। इस सिरप के इस्तेमाल की हम बात करें तो इस सिरप को जो है खांसी में हम इस्तेमाल करते हैं। बच्चों को खांसी आ रहा है, गीली खांसी आ रहा है, जैसे कि बच्चे दूध पलटी कर दे रहे हैं या बार बार पलटी आ रहा है खांसते टाइम बच्चे को, तो उन सभी समस्याओं में यह बेहतर इसका रिजल्ट देखने को मिला है। इसका एक बहुत बढ़िया कंपनी की सिरप है और इसका नाम ग्रिलिंटस वीएम है, और इसकी एमआरपी की बात करें तो 52.75 रुपये इसकी एमआरपी है। और अब हम इसकी साइड की बात करें तो इसमें टर्बूटालिन सल्फेट और ब्रोमेक्सिम हाइड्रोक्लोराइड इसमें मिक्स है। यह खांसी के लिए बहुत ही बेहतर सिरप है। इसकी डोज की हम बात करें, पिलाने का तरीका की, तो इसको ये दोनों सिरप जो है खांसी के लिए डोलोकोल डीएस और ग्रिलिंटस वीएम जो है दिन में 3 बार सुबह शाम दोपहर दे सकते हैं। और सेंसिक्लेव बीडी सिरप की बात करें तो एक एंटीबायोटिक है, इसको आप जो है सुबह शाम ही दीजिए। और इसकी डोज की हम बात करें तो यह डोज जो है, आप अगर बच्चा आपका 1 साल से ऊपर है 5 साल तक, तो आप यह दवा जो है 5-5 ml आप दे सकते हैं। और अगर आपका बच्चा 1 साल से नीचे है, कि जैसे कि 6 महीने से ऊपर है 1 साल के बीच में है, तो आप इसको दवा को 2.5 ml दीजिए। उससे भी नीचे है तो आप दवा को 1-1 ml दीजिए। सो गाइस, अगर वीडियो को अच्छा लगा हो, नॉलेज पसंद आई हो, आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि मैं और आप तक ऐसी वीडियो लाने की कोशिश करूं, जिससे कि आपको बेहतर दवा का जो है जानकारी मिले। अगर आपको वैसे इस दवा का इस्तेमाल आप करने से पहले किसी एक अच्छे डॉक्टर की जो है आप सलाह ले लें, ताकि आपको जो है इसकी डोज जो है, इसके पिलाने का तरीका और किन किन कंडीशनों में इसको बेहतर फ़ायदा आपको मिल सकता है, इन सभी की जानकारी आपको जो है बढ़िया से दे सके। आपके जो बच्चे हैं उनको बराबर चेक कर सके, उसके बाद में ये दवा जो है दें आप, ताकि आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिले। यह वीडियो हम केवल नॉलेज पर्पज़ की उससे बनाए थे कि जो है आपको बेहतर दवा का जो है जानकारी मिले। सो गाइस, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।